दोस्तों, यह आदमी कुछ घंटों के बाद मरने ही वाला है, क्योंकि यह आदमी कैंसर जैसे जानलेवा बीमारी से पीड़ित है और बचे हुए 1 घंटों में ही यह आदमी अपने फैमिली वाले के लिए कुछ करना चाहता है, क्योंकि यह आदमी अपने फैमिली से बहुत ज्यादा प्यार करता है और कहता है कि मैं इतने दिनों तक अपने फैमिली वाले के लिए कुछ भी नहीं किया था और आज मेरा अंतिम दिन है, तो मैं अपने फैमिली वाले के लिए कुछ करके ही मरूंगा। और दोस्तों, ये आदमी एक एक करके सभी चीजों को बारीकी से बनाने लगता है और ये बनने ही वाला है। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को तो लाइक कर दिया और अब चैनल को सब्सक्राइब करके आप मुझे अपना दोस्त बना ले। और ये आदमी लगातार 1 घंटे मेहनत करके अपने फैमिली वाले के लिए एक शानदार हथौड़े बना देता है और इस दुनिया को छोड़कर हमेशा के लिए चला जाता है।